अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ बुशरा अंसारी। हम सब देख रहे हैं कि पिछले चंद महीनों में किस तरह सैलाब की तबाहकारियाँ हमारे सामने हैं और हमारे बहुत सारे हमवतन मुख्तलिफ इलाकों में इससे बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए हैं। उनके गांव बह गए हैं, उनकी ज़िंदगियाँ, उनके कारोबार, उनके घर बार, उनके बच्चे सब के सब बुरी तरह मुतासिर हुए हैं। बहुत से बेघर लोगों को आबाद करना है, बीमारों को इलाज मुआवजा मुहैया करना है, उनके बच्चों का ख्याल करना है, यानी उनकी ज़िंदगी तहस नहस हो गई, उसको दोबारा नॉर्मल लाने की कोशिश करनी है। तो स्पीक ट्रस्ट का हाथ बनिए और उनके साथ डोनेशन दीजिए अपने उन हमवतनों के लिए जिनका इसमें कोई कसूर नहीं है, वो सिर्फ कुदरती आफात का निशाना बने हैं।